कि आप रात को सोते समय अपने चहरे पे क्या लगाएं जिससे आपकी जो आपको सुवह दिखेगी तो कैसे होगा मैं आपको आगे बताऊंगों जो घी है वो किस तरह काम करता है और घी के ज्यादा फायदे होता है तो बात करते हैं अगे गी जो है हमारी इसकीन को मौस्टर प्रोवाइट करता है ठीक है तो रात को सोने से पहले आपको अपने फेस क गी लेंगे और उसे as a night cream आप लगाएंगे दो से तीन मिनट मसाज देंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा देखो घी क्या करता है एक तो हमारी skin में नमी बनाई रखता है और दिन पर जो हमारी skin में पॉलिशन और dry हुई रहती है ठीक है हमारी skin को dry होने से बचाता है हमा poverty वाला नहीं ठीक है देशी pure घी क्या करता है हमारी जो skin की नाजुग परते होती है यहां की बहुत ही ज्यादा नाजुग skin होती है और सबचे ज्यादा जब हमारी skin खराब होने लगती है तो इन में ही हमको दिखना शुरू होता है तो काले घेरे अगर skin में हो जाता है ठीक होता है खतम करता है वह भी नाचुल तरगे से फटे होट तो इसलिए आप घी अपलाई करेंगे रोजाना तो आपका जो होटो का डार्कनेस है वह धीरे-धीरे कम होने लगेगा हटने लगेगा और साथी होट अगर आपके फट चुके हैं ड्राई आपके लिप्स रहते है तो आपको रोज रात को सोते समय अपने होटो पर अच्छे से घी से एक मिनट अच्छे से मसाज देंगे तो आपकी जो ड्राईनेस की प्रॉब्लम है लिप्स की फटने की तो वह भी दूर हो जाएगी तो आप इससे जरूर ट्राई करेंगे अपने फेस की सूजन देखो क कि रात को सोते हैं और सुबह को उठके उनका चाहरा जो होता है और फिर पूरा सूजा रहता है तो अगर आप रात को सोते समय घी अपलाई करेंगे अपने फेस पे घी लगाएंगे तो सुबह को आपको ये प्रॉब्लम से छुटकारा में जाया था धीरे-धीरे वह सकता है आपको नदे adapting देखें लेकिन दिरे-दिरे आपकी जो फेस की सुझन है वो आखों की सुझन है वो धीरे-दिरे आपको कम होते डिकें में अग्रे तो sunburn की problem अगर है skin में तो घी जो है इसके लिए भी बहुत ही ज्यादा लापकारी होता है आप घी continue अपने face पर रात को सोते समय अप्लाई करें भले दिन बर ना करें रात को सोते समय आप जरूर लगाए तो धीरे धीरे आपको जो sun tank की problem है उसे भी आपको दूर करने में help मि तो guys ये रहे घी के बहुत अच्छे फायदे जो हमारी skin के लिए हर तरीके से बहुत फायदे मंद होते हैं तो guys आपको वीडियो अच्छा लगा तो like करना चैनल को subscribe भी जरूर करना मिलती हो नए वीडियो के सांथ guys अभी के लिए bye and take care